नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ नोकिया G20 आपके पास G10 है या कोई और मॉडल है तो इसमें आप मैसेज साउंड की प्रॉब्लम कैसे फिक्स कर सकते हैं। मैसेज साउंड यानी कि आपका जो मैसेज है वो साइलेंट हो चुका है, साउंड नहीं आ रहा है, टर्न ऑफ हो चुका है, तो उसको आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैसेज बॉक्स पे आप जाएंगे, थ्री डॉट पे जाएंगे और सेटिंग पे क्लिक करेंगे। इस टाइप का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको एडवांस पे क्लिक कर देना है, आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा। ये जो इनकमिंग मैसेज है आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अब यहाँ पे आपको इस टाइप का ऑप्शन देखने को मिलेगा, देख सकते हैं ये साइलेंट है, तभी आपको ना ही वाइब्रेशन देखने को मिलती है ना ही साउंड। और यहाँ पे आप इसको डिफ़ॉल्ट कर लेंगे। तो डिफ़ॉल्ट में आपको यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है, तो देख सकते हैं साउंड भी आ रहा है आपका। और यहाँ पे साउंड चेंज कर सकते हैं, जो साउंड लगाना चाहते हैं वो लगा लेंगे, ओके कर लेंगे। और ये जो वाइब्रेशन का ऑप्शन है ऑन रखेंगे, ठीक है। तो इस टाइप से आप सेटिंग कर लीजिएगा साउंड की। आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।